सो अ वेरी गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। स्टार्ट करते हैं हमारा नेक्स्ट चैप्टर जिसका नाम है विंड्स, स्ट्रोम एंड रेन। सबसे पहले बात करते हैं विंड्स की। सबको पता है विंड्स क्या है। जो एक टर्म आया है वो आया है एयर से, एयर हवा। लेकिन अगर हम विंड्स की बात करते हैं जब उसका प्रेशर थोड़ा ज़्यादा हो जाता है, यानी कि वो थोड़े ज़्यादा प्रेशर के साथ ब्लो करने लगती है, दैट इज़ कॉल्ड विंड्स। अब ये होती क्यों है? विंड्स कॉज्ड बाय हीट ऑफ द सन। ये जो अर्थ है लगातार उस पर सन की रेज आ रही हैं, जिसकी वजह से वो क्या हो रही है, वार्म हो रही है। और यही वजह है कि ये जो कंटिन्यूस वार्मनेस है या हीटनेस है सन के द्वारा, उसकी वजह से क्या कॉज हो रही हैं, विंड्स। अब जब हम विंड्स की बात करते हैं तो दो चीज़ें और हैं इसमें। सबसे पहली है ब्रीज एंड सेकेंड है स्टॉर्म्स। क्या होते हैं ब्रीज? जब विंड की स्पीड स्लो है, यानी कि लो प्रेशर के साथ या लो फोर्स के साथ अगर हवाएं या विंड्स चल रही हैं, दैट इज कॉल्ड ब्रीज। हमने प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा था कौन से ब्रीज होते हैं, दो तरह के, सी ब्रीज और लैंड ब्रीज, जिसमें एक में सी से लैंड की तरफ जाती है और दूसरे में लैंड से सी की तरफ जाती है। नेक्स्ट कौन से हैं? स्ट्रोम। कौन से होंगे स्ट्रोम? जिनके विंड की स्पीड कैसी होती है, बहुत ज़्यादा हाई होती है, वो होते हैं स्ट्रोम, जिसे हम तूफान भी बोलते हैं। तो वो किस कैटेगरी में आते हैं? स्ट्रोम में, जिनकी स्पीड कैसी है, बहुत ज़्यादा हाई है। अब बात करते हैं किस चीज़ की? एयर प्रेशर की। एयर प्रेशर क्या होगा, किस चीज़ से कॉज होगा? जाहिर सी बात है, प्रेशर किस चीज़ का है? एयर का। तो एयर प्रेशर इज एक्सर्टेड बाय एयर। अब ये क्यों होता है? एयर प्रेशर इज कॉज ड्यू टू द कंटिन्यूस बम्बार्डमेंट ऑफ एयर मॉलिक्यूल्स। एयर में क्या प्रेजेंट होंगे? एयर के मॉलिक्यूल्स। अब जब ये एयर के मॉलिक्यूल्स कंटिन्यूस बम्बार्डमेंट, मतलब इनकी लगातार मूवमेंट होती रहती है, तो उससे क्या कॉज होता है? एयर प्रेशर। अब ये जो एयर प्रेशर है, इसे किस चीज़ से मेजर करते हैं हम? बैरोमीटर से। एयर प्रेशर की अगर हम बात करें तो जो विंड ब्लो कर रही है वो किस रीजन से किस रीजन की तरफ करती है? हाई रीजन से लो की तरफ। कैसे पता लगा ये? हम सबको पता है जो हॉट एयर होती हैं, अच्छा, जो भी एसीज होते हैं वो ऊपर की तरफ होते हैं और जो हीटर्स होते हैं वो नीचे की तरफ होते हैं। क्यों? क्योंकि हमें पता है जो हॉट एयर है, यानी कि जो हमारे हीटर्स हैं, उनकी कैसी होगी विंड? वार्म होगी। तो वो किस डायरेक्शन में जाएंगे? ऊपर की तरफ। और जो एसी होती है उसके मॉलिक्यूल्स कैसे होंगे? वो ठंडे होंगे। वो कैसी होगी? नीचे की तरफ। तो जो हॉट एयर है वो राइज होके ऊपर की तरफ होती है और जो कूल एयर है वो नीचे की तरफ डाउन होती है। इसका मतलब ये जो एयर होती है कैसी होती है? हाई रीजन से लो की तरफ मूव करती है। अब नेक्स्ट है हमारा परमानेंट विंड सिस्टम। परमानेंट टर्म सबको समझ में आ रहा है, कोई चीज़ परमानेंट है, क्लियर? तो ये जो सन की हीट की वजह से विंड कॉज हो रही हैं, उनकी वजह से ही, या फिर जो अर्थ हमारी रोटेट कर रही है उसकी वजह से कुछ परमानेंट विंड सिस्टम बन जाते हैं, जिन्हें कहते हैं प्लैनेटरी विंड्स। प्लैनेटरी विंड्स जो होती हैं उसमें फिर कुछ विंड्स आती हैं, जैसे कि ट्रेड विंड्स, वेस्टर्लाइज, पोलर विंड्स। सबसे पहले हम बात करते हैं किस चीज़ की? ट्रेड विंड्स की। जो विंड्स इक्वेटर की तरफ से चलती हैं वो कैसी होंगी? गर्म होंगी। गर्म होंगी तो कहाँ की तरफ जाएंगी? ऊपर की तरफ जाएंगी। तो ये जो ट्रेड विंड्स हैं क्या है? इन्हें ईस्टरलाइज भी कहते हैं। क्या है इनका दूसरा नाम? ईस्टरलाइज। तो वो विंड्स जो इक्वेटर से ऊपर की तरफ जाती हैं, कहाँ? ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट से साउथ ईस्ट की तरफ, उसे क्या कहते हैं? ट्रेड विंड्स। नेक्स्ट क्या है हमारी? वेस्टरलाइज। वेस्टरलाइज कैसी होती हैं? जो इक्वेटर से ऊपर की तरफ हवा जा रही हैं वो फिर पोलर रीजन की साइड जा रही है और कैसी हो जाती हैं? थोड़ी थोड़ी ठंडी हो जाती हैं और फिर वो मूव करती हैं कहाँ? 60 डिग्री N एंड 60 S की तरफ। कहाँ से? वेस्ट से। तो उसे क्या कहते हैं? वेस्टरलाइट्स। पोलर विंड्स कौन सी होंगी? जो पोलर रीजन से, जो विंड्स पोलर रीजन से मूव करती हैं इन्हीं एंगल्स पर, उन्हें कहते हैं पोलर विंड्स। ये हवाएं कैसी होंगी? ये होंगी बहुत ज़्यादा ठंडी हवाएं। ठीक। अब नेक्स्ट बात करते हैं हम द मॉनसून। क्या होता है मॉनसून?
ये जो मानसून वर्ड आया है ये ड्राइव हुआ है कहाँ से? मौसम से। अब हम सबको पता है इंडिया में जो मानसून का सिस्टम है, ये जो बारिश का एक परमानेंट बोलते हैं कि इस टाइम से इस टाइम तक आती है, वो है हमारा जून से सितंबर। क्लियर? अब जब हम मानसून की बात करते हैं तो दो तरह की मानसून है, समर मानसून एंड विंटर मानसून। जो हमारा समर मानसून है उसे और क्या कहते हैं? साउथ वेस्ट मानसून। और विंटर को क्या कहते हैं? नॉर्थ ईस्ट मानसून। अब ये जो हमारा समर मानसून है ये कहाँ से है? वही जून से या फिर उससे पहले से कहाँ तक? सितंबर तक। जो क्या करता है? बहुत ज़्यादा रेनफॉल के साथ आता है। नेक्स्ट क्या है और किसको इंक्लूड करता है? ये थोड़े नॉर्थ रीजन को भी इंक्लूड करता है। नेक्स्ट क्या है? विंटर मानसून। क्या कहते हैं इसे? नॉर्थ ईस्ट मानसून भी कहते हैं। अब ये जो होता है कब से होता है? ये होता है हमारा अक्टूबर से मार्च तक। किस चीज़ के साथ होता है? बहुत ज़्यादा लो टेम्परेचर के साथ। और जो इसमें हवा होती है वो कैसी होती है? ड्राई होती है। जबकि जो हमारे समर मानसून में हवा होती है वो कैसी होती है? मॉइस्चराइजेशन वाली होती है, मॉइस्चर वाली होती है। इसलिए क्या होता है? यहाँ ज़्यादा रेनफॉल होता है। जबकि यहाँ की हवा कैसी है? ड्राई एयर है। क्लियर? अब बात करते हैं स्ट्रॉम्स। तो कैसी हवाएं होती है स्ट्रॉम में? हमने पहले पढ़ा था बहुत तेज तरह की जो होती हैं, यानी कि बहुत तेज हवा की स्पीड है, तो वो क्या हो गया? स्ट्रॉम्स हो गए। अब तीन तरह के हैं आपके सिलेबस में। फर्स्ट है आपका थंडरस्टॉर्म, टॉर्नेडो एंड साइक्लोन। सबसे पहले बात करते हैं थंडरस्टॉर्म की। क्या होता है थंडरस्टॉर्म? हमें पता है कि हॉट एयर है तो वो ऊपर की तरफ राइज कर रही हैं और जो ठंडी है वो नीचे की तरफ। तो ये जो अपवर्ड मूवमेंट हॉट एयर की और डाउनवर्ड मूवमेंट कूल एयर की जो होती है उससे क्या हो जाता है? एक स्ट्रॉम, यानी कि एक विंड की स्पीड जो तेज हो रही है उससे एक कॉलम बन जाता है जिसे कहते हैं थंडरस्टॉर्म। क्लियर? अब बात करते हैं टॉर्नेडो की। सबसे पहले टॉर्नेडो को और क्या क्या कहते हैं? ट्विस्टर कहते हैं और व्हिरलविंड्स कहते हैं। अब टॉर्नेडो क्या है? एक वाइलेटिंग रोटेटिंग कॉलम होता है एयर का, यानी कि स्पाइरल मूवमेंट होती है एयर की। अब कैसे होती है ये? जो हॉट एयर का कॉलम है, जो ऊपर की तरफ एयर हमारी राइज हो रही हैं, वो एक कॉलम बना रही हैं, और वो जो हॉट एयर का कॉलम है वो कोल्ड एयर से कनेक्ट हो रहा है या फिर टच हो रहा है। तो वो जो कॉलम बना उसमें जो एयर है वो कैसी होती है? सक्ड हो जाती है और एक स्पाइरल मूवमेंट करने लगती है। तो ये जो स्पाइरल मूवमेंट होता है यही किस चीज़ का फॉर्मेशन करता है? टॉर्नेडो का। अब ये जो स्पाइरल मूवमेंट हुई है इसमें जो सेंटर पॉइंट है वो कैसे प्रेशर का होता है? लो प्रेशर का। ठीक है, ये हो गई टॉर्नेडो की बात। अब एक टर्म है वाटर स्पॉट। वाटर स्पॉट क्या होता है? यही टॉर्नेडो अगर सी के ऊपर, ये वाटर के ऊपर आ रहा है तो उसे क्या कहते हैं? वाटर स्पॉट। क्लियर? अब थर्ड स्टार्ट करते हैं हमारे स्ट्रॉम, जिसका नाम क्या है? साइक्लोन। साइक्लोन क्या है? डेवलप कहाँ होगा? ओवर द सी, सी के ऊपर होगा। अब जैसे हमने बात की थी रोटेटिंग होता है, ऐसे ही साइक्लोन होता है, लेकिन कहाँ? वाटर पर। क्लियर? अब ये जो साइक्लोन का सेंटर पॉइंट होता है जहाँ प्रेशर कम होता है उसे क्या कहते हैं? जैसे ये वाला है इसे कहते हैं आई या फिर सेंटर स्ट्रोम। ठीक, अब ये जो साइक्लोन है इसमें जो विंड की डायरेक्शन की बात करें, एक होती है क्लॉकवाइज और एक होती है एंटी क्लॉकवाइज। जो हमारी एंटी क्लॉकवाइज है वो कहाँ होती है? नॉर्थ हेमिस्फीयर में, और जो क्लॉकवाइज है वो कहाँ है? साउथ हेमिस्फीयर में। अब ये जो साइक्लोन है अगर ये वेस्टर्न ईस्टर्न पैसिफिक एरियाज में आए तो इसे कहते हैं हुरिकेन्स। नेक्स्ट, अगर ये वेस्टर्न पैसिफिक में है तो इसे क्या कहते हैं? वेस्टर्न अटलांटिक में और ईस्टर्न पैसिफिक में है तो हुरिकेन्स। एंड अगर वेस्टर्न पैसिफिक में है तो इसका नाम क्या होता है? टाइफून्स। यानी कि अगर ये आ जाए कि साइक्लोन का दूसरा नाम क्या है तो वो टाइफून्स भी हो सकता है और हुरिकेन्स भी हो सकता है। ये बात हो गई हमारी मॉनसून की, विंड्स की और स्ट्रॉम्स की। अब बात करते हैं इम्पैक्ट क्या होंगे इस चीज़ के। अब जो हम बात करेंगे वो करेंगे इम्पैक्ट की। अगर ये तीनों चीज़ें आती हैं तो कौन सी ज़्यादा डेंजरस है, कौन कितना कितना नुकसान करती है। नेक्स्ट,
अगर हमें विंड इंस्ट्रूमेंट की कि अगर हमें विंड की स्पीड पता लगानी हो या विंड की डायरेक्शन पता लगानी हो तो वो किस चीज़ से लगाएंगे। नेक्स्ट बात करेंगे सेफ्टी मेजर्स की कि अगर आप किसी ऐसे डिजास्टर से हैं, यानी कि तीनों स्ट्रॉम्स में से अगर आप किसी के कॉन्टैक्ट में आते हैं तो सेफ्टी मेजर्स क्या क्या होने चाहिए। तो अब हम बात करते हैं किस चीज़ की, इम्पैक्ट ऑफ स्ट्रॉम्स। जो हमने स्ट्रॉम्स की बात की थी जिसमें थंडर स्ट्रॉम, टोर्नेडो, साइक्लोन्स थे, तो उनके आने के बाद क्या क्या इम्पैक्ट होते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं साइक्लोन की। तो जो इसकी स्पीड है वो कितनी है, 15 to 30 किलोमीटर पर आवर है और ये कवर करती है कितना, 300 to 500 किलोमीटर इन अ डे। क्या है साइक्लोन, जो सी में आता है और क्या है एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज, जिसकी जो विंड की डायरेक्शन है वो होती है, जिसे क्या इसके साइक्लोन के सेंटर को क्या कहते हैं हम, आई या फिर स्ट्रॉम सेंटर। अब ये जो साइक्लोन है क्या करता है, ये स्ट्रॉम सर्ज बनाता है। अब स्ट्रॉम सर्ज क्या होता है, हमें पता है जो साइक्लोन है वो बहुत ज़्यादा स्पीड के साथ होता है और जब वो कोस्ट यानी किसी किनारे से हिट करता है तो बहुत ज़्यादा रेनफॉल आता है। अब क्योंकि जो साइक्लोन है वो पानी में है तो कोई भी वाटर बॉडीज़ में या सी में जो वाटर है वो क्या होती है, उसकी मूवमेंट बहुत ज़्यादा हो जाती है, राइज करने लगता है, कभी कभी नीचे जाने लगता है। तो इस फॉर्मेशन को क्या कहते हैं हम, स्ट्रॉम सर्ज कहते हैं। क्या क्या डैमेज हो सकते हैं साइक्लोन से, बहुत ज़्यादा फ्लड्स आ सकती है जिससे कि प्रॉपर्टी को डैमेज हो सकता है। जो फिशरमैन्स होते हैं जो कि कोस्ट पर जाते हैं फिश को पकड़ने के लिए, उनके लिए बहुत डैमेजफुल है। जितनी भी टेलीफोन्स या फिर इलेक्ट्रिक स्विचेस होते हैं वो कैसे हो जाते हैं, डैमेज हो जा सकते हैं। बिल्डिंग वगैरह क्या हो जाती हैं, वो सब फ्लड्स की वजह से डैमेज हो जाती हैं। किस चीज़ में, साइक्लोन में। अब हम बात करते हैं थंडर स्ट्रॉम। जो थंडर स्ट्रॉम की डिस्ट्रक्टिव पावर है वो साइक्लोन से थोड़ी कम होती है, लेकिन इसमें जो पीपल किल्ड होते हैं वो सबसे ज़्यादा किससे होते हैं, बाय लाइटनिंग से होते हैं। क्या कर सकती है ये जो थंडर स्ट्रॉम है, उसमें लाइट की स्ट्रीक आती है जिससे कि बड़े बड़े, आपने सुना होगा जंगलों में आग लग जाती है, तो वन ऑफ द मेन रीज़न जो होता है किस चीज़ की वजह से होता है, वो थंडर स्ट्रॉम की वजह से। नेक्स्ट क्या है, जितनी भी टेलीफोन या इलेक्ट्रिक लाइन होती हैं वो डैमेज हो सकती हैं किस चीज़ की वजह से, थंडर स्ट्रॉम की वजह से। लास्ट है हमारा टॉर्नेडो, क्योंकि हमें पता है टॉर्नेडो में क्या है, जो उसका सेंट्रल जो पार्ट होता है, जो सेंटर होता है, वहाँ क्या हो जाता है, लो प्रेशर होता है, जिसकी वजह से वो क्या क्रिएट करता है, सक्शन क्रिएट करता है। मतलब उसके इंट्रैक्शन में जो भी चीज़ आती है वो कैसी हो जाती हैं, अपनी तरफ उसे वो ले लेता है। जैसे कि अपरूट ट्रीज़, यानी कि जो बड़े बड़े ट्रीज़ होते हैं वो अपनी जगह से हट जाते हैं, बड़ी बड़ी जो छतें होती हैं, जो बिल्डिंग्स होती हैं वो डैमेज हो जाती हैं। यानी कि जो तीनों स्ट्रॉम्स हैं इनसे जो मेन डैमेज होगा वो किसको होगा, पीपल्स को, और किसको होगा, प्रॉपर्टी को डैमेज होगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं हम वेदर इंस्ट्रूमेंट्स की, कि ये वेदर इंस्ट्रूमेंट्स क्या होते हैं और इनकी जो हमें जानकारी देते हैं वो कौन होते हैं। तो जो हमें मौसम के बारे में बताते हैं उन्हें कहते हैं मेट्रोलॉजिस्ट, ठीक है। तो जो मेट्रोलॉजिस्ट होते हैं वो स्पीड देखते हैं विंड की या फिर डायरेक्शन देखते हैं। अब अगर उन्हें मेज़र करनी हो स्पीड ऑफ विंड, यानी कि जो मेट्रोलॉजिस्ट होते हैं अगर उन्हें विंड की स्पीड का पता लगाना हो तो वो जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं उसे कहते हैं एनीमोमीटर, ठीक है। और डायरेक्शन का पता लगाना हो तो क्या करते हैं, विंड वेन या फिर वेदर वेन। एक और चीज़ है, ये जो हमारे मेट्रोलॉजिस्ट होते हैं, ये जो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट से जो मेट्रोलॉजिस्ट होते हैं वो क्या करते हैं, सैटेलाइट के ज़रिए क्या लेते हैं, पिक्चर्स लेते हैं क्लाउड्स की, जिससे कि उसके आगे का पता चलता है कि जो विंड है वो हाई स्पीड है या फिर लो स्पीड है। नेक्स्ट बात करते हैं हम किस चीज़ की, लास्ट, सेफ्टी मेजर्स। कोई भी नेचुरल डिज़ास्टर हो, कोई भी स्ट्रॉम हो, बेसिकली जो सेफ्टी डिवाइस होती हैं वो सेम होती हैं। जैसे कि जितनी भी मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट से आपको न्यूज़ मिल रही हैं, चाहे वो रेडियो पे हो, चाहे वो टीवी पे हो, फ़ोन पे हो, वो आपको सुननी चाहिए कि कितनी स्पीड से आ रहा है, कहाँ उसका सेंटर पॉइंट है, ऐसे। नेक्स्ट क्या है, आपको एक इमरजेंसी किट रेडी रखनी है जिसमें आपकी छोटी मोटी ज़रूरत की चीज़ें हैं वो। नेक्स्ट क्या है, आपको मूव करना है सेफ प्लेस पर,
आप अगर साइक्लोन प्रोन एरिया में या फिर कोई भी स्टॉर्म प्रोन एरिया में है तो वहाँ से आपको दूर जाना है। नेक्स्ट क्या करना है, जैसे कि टॉर्नेडो है, बहुत तेज़ हवा चल रही है, तो आपको कहाँ जाना है, बेसमेंट में जाना है। क्यों? क्योंकि हमने पढ़ा है जो टॉर्नेडो होता है उसमें सबसे ज़्यादा क्या करता है, जो ऊपर की चीज़ें होती हैं, यानी कि जैसे अगर ब्लो ऑफ रूफ्स करता है तो आपको कहाँ सेफ होना होगा उसमें, बेसमेंट में। नेक्स्ट क्या है, थंडर स्टॉर्म है तो आपको किस चीज़ से दूर रहना है, क्योंकि वो ज़्यादा अटैक किस पे करती है, टेलीफोन और इलेक्ट्रिक लाइन्स पर, तो आपको उन चीज़ों से दूर रहना है। तो यहाँ ये बात हो गई किस चीज़ की, सेफ्टी मेजर्स की। तो ये आपका चैप्टर खत्म हो चुका है जिसका नाम है विंड स्टॉर्म एंड रेन।